बाप रे बाप मम्मी, आप पागल हो गई हो क्या जो मेरे बाल खा रही हो? चिंकी मैं पागल नहीं हूँ, ये बाल तो कैंडी वाले हैं। अब मैं ये बोतल भी खा लेती हूँ। अरे मम्मी, लेकिन ये तो कांच की बोतल है। चिंकी ये कांच की बोतल नहीं बल्कि कैंडी वाली बोतल है। चलो अब मैं ये आईफोन भी खा जाती हूँ। अरे नहीं मम्मी, ये आईफोन तो असली वाला है। चिंकी ये आईफोन भी चॉकलेट से बना है। और अब मैं ये सोफा भी खा जाती हूँ। मम्मी, अब ये सोफा कैसे कैंडी का हो सकता है? चिंकी ये सोफा भी चॉकलेट का बना है और ये खाने में बहुत टेस्टी है। अब मैं ये कटोरी भी खा जाती हूँ। अरे यार दोस्तों, लगता है मेरी मम्मी सब कुछ खा जाती है। प्लीज अपनी मम्मी के लिए सब लोग लाइक सब्सक्राइब जरूर कर देना।